बैठेगा बंदी के साथ। तो गाइस लगा दे फिर से आग, पीछे खड़ी है क्यूट्स मैम। अच्छा चलो आज उनके साथ गुब्बारे फोड़ते हैं। देखो गाइस वीडियो को अकेले में लास्ट खड़ी है तक मैम, देखना। भाई साहब बहुत ज्यादा क्यूट है। मैं नहीं मानता। देखते हैं मैम गुब्बारे फोड़वाती है नहीं। आइए गाइस चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। हेलो मैम। हाय। ओह गॉड मैम जस्ट एक हम वीडियो शूट कर रहे हैं। ओके। मेरे को आप वीडियो बहुत ज्यादा पसंद है क्यूट लग तो रहे हो, क्या मैं चैनल को आपके साथ ये सब्सक्राइब दोनों कर बलून देना फोड़ सकता गाइस। हूँ? समझ रहे हो? बलून फोड़ने? हाँ मैम। बेबी और अभी तो रुको। कम ना, इसको बलून फोड़वा। क्या बलून फोड़वाने हैं। आपके यहाँ बलून फोड़ने हैं? हाँ इसको पकड़ने का मोबाइल देखो अभी क्या होता है। क्या फोड़ने? साले बंदी देखो बलून अरे भाई तेरे बलून फोड़ूं मैं? प्रैंक करने के चक्कर में फंस गया यार भाई। तो और तू क्या शूट करता? फैन तो जूता लेकर दो। साला ये दुख का खत्म नहीं होता है। कैमरा को भी नहीं छोड़ा।